एक गांव के किनारे एक बहुत बड़ा दरख्त था जिस पर एक परिंदा रोज़ आकर बैठता था। गांव के लोगों को कहना था कि वो परिंदा ऐसे नहीं आता बल्कि कोई पैगाम भी अपने साथ लाता है। अली ये सब देख रहा था। वो उस दरख्त के नीचे आकर बैठ गया। परिंदा आहिस्ता से उड़ता हुआ अली के पास जाकर बैठ गया और उसने अपने मुंह में एक कागज़ लिया हुआ था, वो भी अली को दे दिया। वो ख़त पकड़ाते ही परिंदा आसमान में उड़ गया। अली ने कागज़ खोल कर देखा तो उस पर क्या खूबसूरत अल्फाज थे कि हर दिल पिंजरा है, उसे मोहब्बत से आज़ाद करो तो वो भी उड़ने लगेगा।